चाइना कुछ साल से इंडियन ओशन पर अपने पकड़ को मजबूत कर रहा है। चाइना इस स्ट्रेटेजी को स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स नाम दिया है। आप सबको बता दूं कि चाइना इंडियन ओशन होकर 90% ऑयल को इंपोर्ट करता है, इसीलिए चाइना इंडियन ओशन पर कई बंदर को कंस्ट्रक्ट कर रहा है, जिससे वो अपना कार्गो शिप्स को सेफली चाइना तक ले जा सके और जरूरत पड़ने पर इन बंदरों को नेवल बेस भी बना सकता है। आपको क्या लगता है इंडियन ओशन पर चाइना का पकड़ मजबूत करने का और क्या स्ट्रेटेजी हो सकता है? कमेंट में जरूर बताइए।